अस्सलाम वालेकुम। हमारे पास आज एक F1 F2 का रिसीवर का फ्रंट पैनल आया था। इसको रिपेयर कर दिया गया और मास्किट में नया बॉडी ना होने की वजह से इसको जो है ना इसी पे जो है ना मरम्मत की गई है। ये देखें, इसका फ्रंट पैनल जो है वो नीचे गिरने की वजह से टूट गया था। इसको एल्फी और कावी की मदद से जोड़ा गया है ताकि जो है ना इसका फ्रंट पैनल काम कर सके। जिस जैसे इसके जॉइंट लगाए गए, ये देखें करीब से मैं आपको दिखाता हूँ। थोड़ा सा जुगाड़ काम है लेकिन वर्किंग मोड में है। ये देखें, फिटिंग करने के बाद इसकी कंडीशन ये है।